अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? तभी से ठीक है। मैं मुजाहिद, तुसी देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल मुजाहिद व्लॉग। आज मैं आए हुए हैं अपने शहर घर। इतने मौसम बड़ा ज़बरदस्त बने हुआ है, बारिश आने का इम्कान है। अपने पिंड वाले घर तो बदल वगैरह कोई ना, इतने मौसम बड़ा ज़बरदस्त बने हुए है। चल के तुहानू शहर का माहौल विखेने है। शहर के विच देहात बने हुए है, बड़ा ज़बरदस्त मौसम बने हुए है। बकरियां चलदी वधियां, हरियाली हरियाली है भाई, बड़ा ज़बरदस्त व्यू नज़र आ रहा है।